हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल एज ए टेक्निकल। तो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इस तरह का वीडियो एडिटिंग कैसे किया जाता है। तो गाइस, अगर आप इस तरह का वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ जुड़े रहें और इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखें। तो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि हमारे हर नए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। कि तुम मुझे छू जाते हो, तुम्हें क्या मिलता है